ऑक्सीजन। H2O अर्थात पानी। आप इस संसार में कहीं भी क्यों ना चले जाएं, ये फॉर्मूले एक ही रहेंगे। इसमें किसी भी तरह का कोई बदलाव नहीं होगा। उसी तरह आपके जीवन में चाहे कोई भी समस्या हो, जैसे आपसी संबंध, धन या शरीर से संबंधित कोई भी व्याधि हो, उन सभी से मुक्ति हेतु एक ही फॉर्मूला है, भगवान बटुक भैरव जी के मंत्र का जप। जिस तरह से सभी पदार्थों के फॉर्मूले का ज्ञान होने के बाद भी उसे बनाने के लिए उसका ज्ञान किसी प्रशिक्षित व्यक्ति से लेना पड़ता है, उसी तरह से मंत्र का ज्ञान भी सिद्ध गुरु से प्राप्त होने के बाद ही फलित होता है। जीवन में प्रत्येक पथ पर प्रगति के इच्छुक साधकों के लिए सबसे मूल्यवान साधनों में से एक है मंत्र। मंत्र को प्रभावी बनाने के लिए इसे किसी भी आत्म साक्षात्कारी गुरु से प्राप्त करना आवश्यक है। परंपरागत रूप से मंत्र प्राप्त करने से पहले शिष्यों को व्यापक परीक्षणों से गुजरना पड़ता है और उनकी पात्रता देखी जाती है। मंत्र के बारे में पूज्य गुरुदेव स्वामी सर्वेश्वरानंद भैरव जी महाराज कहते हैं, जब गुरु आपको मंत्र देता है तो वो आपके भीतर आध्यात्मिकता का बीज रोपित करता है। वह अपना एक अंश आपके हृदय में संचारित करता है। आपको नियमित रूप से ध्यान, प्रार्थना और अपने मंत्र जप हेतु प्रतिबद्ध होकर उस बीज का पोषण करना होगा। दही पाने का प्राकृतिक तरीका गर्म दूध में 1 चम्मच दही मिलाना है। दही मिलाने के बाद आप इसे कुछ देर के लिए छोड़ दें और इस प्रकार सारा दूध दही में बदल जाता है। उसी तरह से जब पूज्य गुरुदेव ने अपना एक अंश आप में संचारित कर दिया, तब आपको दूध की भांति शांत रहने देना है। आपको अपने मंत्र को लगातार दोहराते हुए और अन्य आध्यात्मिक अभ्यास करके आंतरिक शांति की स्थिति प्राप्त करनी है। इस प्रकार आपका संपूर्ण अस्तित्व रूपांतरित हो जाएगा और तब आपको अपने दिव्य स्वभाव का एहसास होगा। जीवन में सुख, समृद्धि और आध्यात्मिक उत्थान हेतु पूज्य गुरुदेव के सानिध्य में एवं काली मठ के तत्वाधान में 1 दिवसीय शिविर का आयोजन किया जा रहा है। दिनांक 16 मार्च 2024, स्थान वाराणसी, उत्तर प्रदेश। इस पुण्य अवसर में सहभागी बनने हेतु आवेदन प्रारंभ किए जा रहे हैं। आपके आवेदन के पश्चात काली मठ के साधक आपकी पात्रता जांच करने हेतु आपसे संपर्क करेंगे। मात्र सुपात्र भक्तों को ही भगवान बटुक भैरव जी के मंत्र की दीक्षा हेतु इस शिविर में आमंत्रित किया जाएगा। सुपात्र भक्तों को पूज्य गुरुदेव जी के द्वारा बटुक भैरव जी की दीक्षा प्रदान की जाएगी। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 8588883000।